राधे राधे जी। हैं तो सारे स्वस्थ और स्वस्थ ही रहिए। भगवान से दुआ करते हैं आप स्वस्थ ही रहिए। आज आपको कुकिंग के लिए बताऊंगी हेल्थ टिप्स और न्यू कुकिंग के बारे में। आप कैसे बनाएं और खाएं और मज़ा लीजिए। क्या करें आप समोसे का आटा गूंथते समय आप थोड़ा सा चावल का आटा डालिए तो आपके समोसे कैसे लगेंगे, कुरकुरे और स्वादिष्ट बनेंगे। और दूसरी चीज़ है टमाटर का सूप को आप बनाएंगे तो आप गाढ़ा कैसे बनाएं, तो उसमें आप क्या करें, ब्रेड का थोड़ा सा बूरा डालो, मिक्सी में पीसे तो आपका जो टमाटर सूप है एक तो गाढ़ा लगेगा पीने में और टेस्टी लगेगा, स्वादिष्ट बनेगा। तो आप उसको भी आराम से पिए, मज़े से पिए। तीसरी चीज़ चावल को, जब चावल बनाएंगे आप, चावल बनाते समय आप नींबू का रस डालिए तो उस क्या होगा, उससे आपके चावल खिलखिले और सफ़ेद लगेंगे एकदम, और खाने में स्वादिष्ट और आपको मज़ा लगेगा, खाने में टेस्टी लगेगा। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और उनको भी आप बताते रहिए। ज़रूर सब्सक्राइब करिए जी।